हे गाइस, वेलकम टू ड्रॉइड रॉक्स एनिमेस यार। आज हम पीसी पर करेंगे कोर i3 9 जनरेशन, जो कि i3 9100F। और जितने भी इंटेल की एफ सीरीज है उसमें आपको कोई भी इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड देखने नहीं मिलता है, क्योंकि बेसिकली इन सभी सीपीयूज को गेमिंग के लिए बनाया गया है। और i3 9100 ठीक ठाक प्राइस के साथ भी आ जाता है। और अगर आप कंफ्यूजन है कौन सा मदरबोर्ड ले, कौन सा रैम ले और कौन सा ग्राफिक्स कार्ड ले, तो आज मैं इस वीडियो पर मैं सभी कंफ्यूजन दूर करने वाला हूं। और इसके पहले हमने इतना महंगा पीसी बिल्ड नहीं किया। अगर आपके पास बजट 35,000 से लेकर 40,000 के आसपास है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख सकते हैं। और इसके पहले मैंने और भी पीसी बिल्ड वीडियो बनाए हैं, अगर आप वो सभी वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए कार्ड्स पे क्लिक कर सकते हैं। सो गाइस, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें मेरी न्यू वीडियो का अपडेट पाने के लिए। तो चलिए पीसी बिल्ड स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहला जो मेन कंपोनेंट है वो है कोर i3 9100F। और मैंने सबसे पहले ही बता दिया कि इसमें आपको कोई भी इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड देखने नहीं मिलता है। और इस प्रोसेसर की जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो 3.6 गीगाहर्ट्ज और टर्बो फ्रीक्वेंसी यहाँ पर 4.2 गीगाहर्ट्ज। और इसकी अगर टोटल कोर और थ्रेड्स की बात करें, यहाँ पर आपको 4 कोर 4 थ्रेड्स मिल जाता है, जो कि गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे देगा। और इसकी अगर कैच मेमोरी की बात करें तो यहाँ पर इस प्रोसेसर में आपको कैच मेमोरी 6 MB मिलता है। और अगर इस प्रोसेसर की TDP की बात करें, टोटल TDP यहाँ पर आपको मिलता है 65 वाट। तो बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पे स्पेसिफिकेशन मिल जाता है। और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो प्राइस आपके अमेजोन पे मिल जाता है यहाँ पर 8,000 से लेकर 8,500 तक, जो कि आप सभी प्रोडक्ट का परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। इस पीसी बिल्ड की सेकेंड कंपोनेंट है मादरबोर्ड, यानी कि मदरबोर्ड। और मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है गीगाबाइट कंपनी की तरफ से H31MH, जो कि LG 1151 सॉकेट के साथ आता है। और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आराम से i3 9100F यहाँ पर बैठ जाएगा। और यहाँ पर मेमोरी स्लॉट की बात करें, यहाँ पर DDR4 यहाँ पर 2 स्लॉट मिलता है। आप मैक्सिमम 32 GB में यहाँ पर मेमोरी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि रैम यूज़ कर सकते हैं। अगर इसकी HDMI पोर्ट की बात करें, यहाँ पर आपको एक HDMI पोर्ट मिलता है और एक डी सब पोर्ट मिलता है। और 7.1 ऑडियो चैनल भी सपोर्ट करता है। और यहाँ पर आपको PCI Express भी मिलता है, जिसमें आप ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर सकते हैं। और USB पोर्ट की बात करें, यहाँ पर आपको 4 USB 3.1 पोर्ट मिलता है और 6 यहाँ पर USB 2.1 आपको पोर्ट मिलता है। और प्राइस की बात करें, इस मदरबोर्ड की प्राइस आपको 4,900 के आसपास अमेजोन पे आराम से मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं इस प्राइस की बारे में। इस पीसी बिल्ड में नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है ग्राफिक्स कार्ड। और ग्राफिक्स कार्ड मैंने यूज़ किया है गीगाबाइट कंपनी की तरफ से RX 570, जो कि गेमिंग यहाँ पर आपको आराम से करवा देगा। और ये 4GB वेरिएंट है। और इस ग्राफिक्स कार्ड की जो मेन स्पेसिफिकेशन की बात करें, यहाँ पर आपको RGB LED मिलता है, जो आपकी पीसी को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देगा लुक के मामले में, और बहुत ही अच्छा देखने लगता है। और इसकी कोर क्लॉक की बात करें, यहाँ पर आपको गेमिंग मोड मिलता है 1244 मेगाहर्ट्ज। अगर आप इस ग्राफिक्स कार्ड को ओवर क्लॉक करते हैं तो यहाँ पर आपको 1255 मेगाहर्ट्ज तक आपको स्पीड मिल जाता है, जो कि मेरे ख्याल से आपको ओवर क्लॉक करने की ज़रूरत नहीं, खास कुछ फर्क यहाँ पर देखने नहीं मिलता है। और ये ग्राफिक्स कार्ड में आप VR गेम भी खेल सकते हैं, क्योंकि VR रेडी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पर आपको 2 पीस 90 mm का ब्लेड फैन भी मिल जाता है। तो सो गाइस, ये ग्राफिक्स कार्ड बहुत ही अच्छा है गेमिंग के मामले में। और इसका जो प्राइस की बात करें, यहाँ पर आपको 13,500 के आसपास मिल जाएगा, यानी कि 13,500 के आसपास अमेजोन पे आपको मिल जाएगा। इस पीसी बिल्ड की नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है रैम। और रैम हमने चूज़ किया है कॉर्सैर वेंजियन सीरीज DDR4 8GB रैम। और 8GB रैम गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा इनफ है आजकल के टाइम में। और इस रैम की अगर स्पीड की बात करें, यहाँ पर आपको 2400 मेगाहर्ट्ज स्पीड मिल जाता है। और इससे ज़्यादा मेगाहर्ट्ज स्पीड आप रैम लगा नहीं सकते, क्योंकि कोर i3 9100F प्रोसेसर में आपको 24 मेगाहर्ट्ज तक लास्ट रैम सपोर्ट मिलता है। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर 16GB रैम भी यूज़ कर सकते हैं, और जो कि आपको 7,000 से लेकर 7,500 तक यहाँ पर आपको प्राइस देना पड़ सकता है। और इस रैम के प्राइस की बात करें, यहाँ पर आपको 3,000 के आसपास आराम से मिल जाएगा, जो कि आप खरीद सकते हैं। यहाँ पर हम इस पीसी बिल्ड में एक SSD यूज़ करेंगे। और SSD यूज़ करेंगे गीगाबाइट कंपनी की तरफ से 120GB, और जो कि यहाँ पर आपको प्राइस लगभग से 1710 रुपये यहाँ पर मिल जाता है। और आजकल तो SSD यूज़ करना एक ज़रूरी हो गया, क्योंकि अगर SSD यूज़ करेंगे तो आपको गेमिंग या फिर एडिटिंग में बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस इन्हेंस मिलता है। और यहाँ पर आपको इसकी रीड स्पीड की बात करें, यहाँ पर आपको 350 MB रीड स्पीड मिलता है, और राइट स्पीड आपको यहाँ पर 280 MB यहाँ पर मिल जाता है,
जो कि बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर आपको स्पीड मिल जाता है। अगर आप विंडोज 10 यूज़ करते हैं और आप चाहते हैं एडिटिंग करना और गेमिंग करना, तो ये आपको एक SSD यूज़ करना ज़रूरी है। और नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है हार्ड डिस्क। और हार्ड डिस्क यहाँ पर यूज़ करेंगे WD Blue 1 TB हार्ड डिस्क, और जो कि 7200 RPM के साथ स्पीड मिल जाता है। और इसकी प्राइस की बात करें, यहाँ पर आपको 3100 के आसपास आपको आराम से ये प्राइस मिल जाएगा। यहाँ पर हम SMP यूज़ करेंगे सर्कल कंपनी की तरफ से 500 वाट का। 500 वाट इसलिए चूज़ किया है, अगर आप फ्यूचर में एक बड़ा सा ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करना चाहते हैं और गेमिंग के लिए रैम बढ़ाना चाहते हैं, या फिर आप यहाँ पर कूलर्स को यूज़ करना चाहते हैं, तो ये आपका बहुत ही हेल्प रहेगा। यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं इस SMP को, और जो कि प्राइस आपको यहाँ पर मिल जाता है 2899 रुपीज़। सो गाइज, यहाँ पर मैंने कैबिनेट को चूज़ किया है BBC कंपनी की तरफ से, और जो कि इसका मॉडल नंबर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। और इसमें आपको कलर चेंजिंग LED भी मिलता है, जो कि फ्रंट में देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा लुकिंग एक कैबिनेट है, जो कि प्राइस ठीक ठाक इसका है 2000 के आसपास। और मैंने यहाँ पर ज़्यादा कुछ हाईफाई का यहाँ पर कैबिनेट यूज़ नहीं किया है, क्योंकि अगर मैं हाईफाई कैबिनेट यूज़ करता तो यहाँ पर आपको शायद से प्राइस थोड़ी बहुत बढ़ाना पड़ता, तो जो कि मैं नहीं चाहता था। और यहाँ पर आपको साइड में टेम्पर ग्लास भी मिल जाता है, और इस कैबिनेट में आपको 2 SSD स्लॉट मिलता है और एक हार्ड डिस्क का स्लॉट मिल जाता है। और अगर आप फैन की बात करें, यहाँ पर आप टोटल फैन 3 फैन यूज़ कर सकते हैं इस कैबिनेट के साथ। अगर आप फ्यूचर में एक बड़ा सा एक ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करना चाहते हैं, तो इस कैबिनेट के साथ आराम से आप एक ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पर मैंने सभी कंपोनेंट्स को चूज़ कर लिया है। उसके बाद आती है प्राइस के बारे में। तो मैं यहाँ पर मैं प्राइस आपको शो कर देता हूँ, चाहे तो आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पर प्राइस वगैरह देख सकते हैं, जो कि मैंने सभी प्राइस अमेजोन से लिया है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आराम से। गाइज, यहाँ पर मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ये पसंद जरूर आ गया। अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद है, प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।